जब आप लोग अपने बच्चों को फोनिक साउंड सिखा लेंगे तो उसके बाद हम 2 लेटर ब्लेंडिंग सिखाते हैं। जैसे 2 लेटर ब्लेंडिंग में सबसे पहले आप लोग बच्चों को ये देखिए 2 लेटर ब्लेंडिंग, इसमें सबसे पहले आप अपने बच्चों को सिखा सकते हैं A-E-I-O यू वॉवेल की ब्लेंडिंग सबसे पहले बच्चों को सिखानी चाहिए। जैसे देखिए ए में हम अगर एम जोड़ते हैं तो वो हो जाएगा एम एम एम। अब इसके यूज से आप अपने बच्चों को जैसे देखिए एम, ये देखिए ये जैम हो गया, ये रैम हो गया, ये यैम हो गया, ये जे का जैम, एम एम जैम, रैम एम रैम। जब तक आप अपने बच्चों को ये नहीं सिखाएंगे उनका बेस कभी मजबूत नहीं होगा। ये देखिए मैंने यहाँ कुछ नोट्स तैयार किए, ये मैंने अपने बच्चे के लिए तैयार किया है। ये देखिए ये आप लिख सकते हैं और अपने बच्चों को सिखा सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए ए एम जैम रैम यैम, ए एन एन एन। अब ये देखिए एन और ये सी का क हो गया कैन कैन, एन प्लस एम का म मैन पैन। अब ये देखिए एप एप कैप नैप टैप, एट कैट हैट मैट। इसी तरह आप देख सकते हैं ए में बी लगाने के बाद कैब डैब जैब। इन्हें ये पता होना चाहिए कि ए का फोनिक साउंड क्या होता है, एम का फोनिक साउंड क्या होता है, उसके बाद ही आप उन्हें ये ब्लेंडिंग सिखा सकते हैं। इस तरह करके आप उन्हें स्टार्ट करवा सकते हैं। सबसे पहले वॉवेल से, फर्स्ट ऑफ ऑल ए, देन ई,